एक औरत बस में बैठी आम खा रही थी। गुठली खिड़की से बाहर रेगिस्तान में फेंक दी। गुठली सूखी रेत पर गिरी, धूप में तपती रही। रोज एक छोटी चिड़िया मुंह में पानी भरकर आती और गुठली पर टपकाती। बूढ़े मुसाफिर देखकर हंसते, अरे चिड़िया पागल हो गई, रेत में आम का पेड़ उगाएगी। चिड़िया सुनकर भी रोज आती रही। महीनों गुजर गए। एक दिन रेत में हरी टहनी निकली, फिर पत्ते, फिर तना मजबूत हुआ। आखिर वही गुठली एक खूबसूरत आम का बड़ा पेड़ बन गई। चिड़िया खुश हुई, उसी पेड़ पर घोंसला बनाने लगी। छांव, फल, ठंडक सब उसका हो गया। अचानक एक लकड़हारा आए, कुल्हाड़ी उठाई, पेड़ काट डाला, लकड़ी गाड़ी में लाद कर चला गया। चिड़िया लौटी तो सिर्फ ठूंठ बचा था। वह ठूंठ पर बैठकर रोती रही, फिर पंख फैलाए दूर आसमां में गायब हो गई।